व्हाट्स अप गाइस, कैसे हो सबके सब। आशा करता हूँ मजे में होंगे एंड गेम खेल रहे होंगे। आज हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसे पीसी बिल्ड के बारे में जो सिर्फ ना तो आपको गेमिंग करवाएगा, इसके साथ साथ गेम को स्ट्रीम करने में भी पूरी तरीके से हेल्प करेगा। तो ये पर्टिकुलर बिल्ड में मैंने जो सीपीयू रखा है वही सबसे ज़्यादा प्राइस ऑक्यूपाई करता है, क्योंकि इसमें मैंने ये सोच के इस चीज़ को बिल्ड किया है कि आपका जो इनकोडिंग का काम होगा, मतलब जिससे आप स्ट्रीम करोगे, वो आपका सीपीयू होगा। तो इसी वजह से मैंने सीपीयू को थोड़ा पावरफुल रखा है। तो बजट में जो मेजॉरिटी ऑफ द बजट जो कवर होता है वो मतलब अपने सीपीयू से ही होता है, जो कि मैंने सीपीयू यहाँ पे एएमडी की तरफ से चूज़ किया है। लेकिन जो ग्राफिक्स कार्ड है उससे आप एनकोडिंग कर सकते हो, लेकिन मैंने सीपीयू बहुत हाई एंड चूज़ कर लिया है, तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है ग्राफिक्स कार्ड के ऊपर डिपेंडेंट रहने की। तो सीपीयू मैंने यहाँ पे चूज़ किया है राइजन 5 की तरफ से 3600X नहीं है, एक्स के अलावा जो है नॉर्मल है, मतलब जो एक्स के अलावा जो सीपीयू है ओनली 3600 राइजन 5 की तरफ से उसी को, जिसमें आपको मिलता है पूरी तरीके से 6 कोर और 12 थ्रेड। एंड इसका जो मैक्सिमम टर्बो बूस्ट फ्रीक्वेंसी है, मतलब प्रेसिडेंट बूस्ट भी आप बोल सकते हो, मतलब हाईएस्ट जितना ये क्लॉक कर सकता है वो है 4.2 गीगाहर्ट्ज पे। एंड आप चाहो तो इसको फर्दर ओवरक्लॉक कर सकते हो। ये आउट ऑफ द बॉक्स ओवरक्लॉकेबल सीपीयू है, मतलब एएमडी के जितने भी सीपीयू है वो अभी आउट ऑफ द बॉक्स ओवरक्लॉकेबल है, तो आप इसको मैनुअली ओवरक्लॉक कर सकते हो। बात कर लेते हैं इसके कैश मेमोरी की। तो यहाँ पे आपको लेवल 3 का जो है 32 एमबी का कैश मेमोरी मिलता है। ओवरऑल आप इसको L1 L2 को इंक्लूड करोगे तो आपको 36 एमबी का कैश मिलता है। अब पीसीआई लेन की सपोर्ट के बारे में बात करें सीपीयू की, तो वो 16x 4.0 पीसीआई लेन को सपोर्ट करता है, मतलब मैक्सिमम 16x लेन को सपोर्ट करेगा 4.0 का। इसके ऊपर आप लगाओगे कोई ग्राफिक्स कार्ड तो उसमें जो है लेन डिवाइड हो जाएगा। वो दूसरा इशू है, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना चुका हूँ ऑलरेडी, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जिसमें मैंने मदरबोर्ड के ऊपर बात किया था कि ऐसे आपको मदरबोर्ड चूज करना है, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारा जो सीपीयू है इसका टीडीपी कितना होने वाला है। तो इसका टीडीपी तकरीबन 65 वोट के आसपास है। तो आई थिंक तुम एक डिसेंट कूलर के साथ भी जा सकते हो, लेकिन अगर आप इसको ओवरक्लॉक करना चाहते हो तो आपको एक अलग से मतलब लिक्विड कूलिंग में मुझे लगता है कि आपको लिक्विड कूलिंग लेना चाहिए, अदरवाइज आपका सीपीयू ठीक तरीके से काम नहीं कर पाएगा, थ्रॉटलिंग होगा बार बार। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे हम लोगों का जो मेमोरी है, मेमोरी किस तरीके से चूज़ किया है मैंने। देखो मेमोरी में मैंने रैम को चूज़ किया है, प्राइमरी मेमोरी हमारा प्यारा कॉर्सियर वेंजेंस 8 GB मेमोरी, जो कि आप लोग चाहो तो 16 GB भी ले सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे 8 GB क्यों लिया है। देखो मुझे बजट में रहना है एंड आई थिंक कि 8 GB तुमको गेमिंग एंड स्ट्रीमिंग दोनों ही ठीक तरीके से करवा देगा। ऑफकोर्स अगर तुम इसमें वो वाले काम करोगे, वीडियो एडिटिंग वाले काम, तो वो तुम थोड़ा दिक्कत वाली बात हो जाएगी, क्योंकि रैम तुम्हारे यहाँ पे कम है, तो तुम चाहो तो बाद में रैम इंक्लूड कर सकते हो। लेकिन ये चीज़ जो मैंने बिल्ड किया है 2020 के एकदम फर्स्ट में, तो मुझे लगता है कि देखो 2020 के बीच में तो कुछ और ही, मतलब तुम्हारा वहाँ पे B550 मदरबोर्ड भी आ जाएगा। तो मैंने सोचा कि क्यों ना बजट में रहते हुए एक एकदम धांसू टेक्नोलॉजी वाइज थोड़ा अपग्रेडेड बिल्ड किया जाए, जो कि तुम्हें अगले 3 साल तक या फिर 4 साल तक इजीली गेमिंग करवा सकता है। अब यहाँ पे जो 8 GB का रैम है, इसको आप 3400 मेगाहर्ट्ज पे मैक्सिमम बूस्ट कर सकते हो। मैं रैम की बात नहीं कर रहा, क्योंकि रैम कितना दूर तक जा सकता है ये दोनों चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है। एक रैम के अंदर ओवरक्लॉकिंग वाला फीचर होना चाहिए, और दूसरा जो आप मदरबोर्ड यूज़ करो उसके अंदर भी फीचर होना चाहिए। जो मदरबोर्ड मैंने यहाँ पे चूज़ किया उसके अंदर आपको 3400 तक, मतलब 3400 मेगाहर्ट्ज तक जाने का मतलब एक चांस है, तो आप उसको अचीव कर सकते हो। मुझे नहीं पता एकदम फुलफिल तरीके से कर सकते हो कि नहीं, 3400 बोल रखा है तो 3400 मेगाहर्ट्ज पे ही जाओगे। लेकिन इस मदरबोर्ड पे AXMP का सपोर्ट है, तो आप लोग चाहो तो AXMP अप्लाई करके रैम को फर्दर ओवरक्लॉक कर सकते हो। तो ओवरक्लॉकिंग का फीचर भी इस मदरबोर्ड पे है। मदरबोर्ड मैं भी नहीं बोल रहा, वीडियो के बीच में बोलूंगा, तो अदरवाइज आप लोग लाइक देके ऐसे ही डिसलाइक मार के चले जाओगे। मेमोरी मैंने जो चूज़ किया यहाँ पे वो है एडाटा का XPG की तरफ से। इसका 2 वेरिएंट मुझे दिखा है, तो एक है 8 GB वेरिएंट। तो अगर आप 8 GB वेरिएंट लेना चाहते हो तो 8 GB वेरिएंट ले सकते हो। उसका प्राइस 1000 रुपये ज़्यादा देना पड़ेगा, लेकिन जो परफॉर्मेंस मिलेगा वो भी आपको थोड़ा ज़्यादा ही मिल जाएगा। दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग वहाँ से जाके बाई कर सकते हो। एंड बात कर लेते हैं स्पिनिंग हार्ड ड्राइव की, जो कि मैंने इस बिल्ड में इंक्लूड नहीं किया है। जी हाँ, इस बिल्ड में मैंने इसको इंक्लूड नहीं किया है। इसके पीछे कारण है, देखो इस बिल्ड को मैंने इस तरीके से प्लान किया ताकि आपको अपने बजट में रहते हुए आप अपने गेमिंग करियर स्टार्ट कर सको, बोथ फॉर प्लेइंग एंड स्ट्रीमिंग। मतलब इस चीज़ को लेने के बाद अगर आप 250 GB का एक SSD लेते हो NVMe, तो वो ना तो आपको सिर्फ अच्छी तरीके से गेमिंग परफॉर्मेंस में हेल्प करेगा, अच्छी तरीके से अपना जो जितने भी ऐप आप रन करेगा उसको मतलब एकदम स्नैपी बनाएगा, साथ ही साथ इसका जो 250 GB है ना, इसको आप अच्छी तरीके से यूटिलाइज कर सकते हो। सी ड्राइव के लिए पार्टीशन बना सकते हो, एंड अलग से 2 पार्टीशन बना सकते हो। इसमें एक में आप गेम रखोगे, दूसरे में स्टोरेज बनाओगे, एंड बाद में जब आपका थोड़ा बहुत मतलब पैसा वगैरह ठीक ठाक हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा, फिर आप एक हार्ड ड्राइव बाई कर सकते हो, क्योंकि इनके प्राइसेस अप डाउन होते रहते हैं। तो अभी अगर आप सब कुछ खरीद लोगे तो आई थिंक कि बाद में थोड़ा दिक्कत वाली बात हो जाएगी, तो इसलिए मैंने इसमें हार्ड ड्राइव नहीं रखा है। मेरे हिसाब से अगर आप कोई भी पीसी बिल्ड कर रहे हो आज के डेट में, तो आपका फर्स्ट प्रायोरिटी होना चाहिए एक SSD, ना कि हार्ड ड्राइव।
अब बात कर लेते हैं जो मदरबोर्ड मैंने यहाँ पे यूज़ किया। मदरबोर्ड है MSI की तरफ से Pro VDH Max। तो यहाँ पे मैंने इस मदरबोर्ड को चूज़ करने के पीछे कुछ कारण है, जो कि मैं यहाँ पे एकदम खुला सा कर देता हूँ चीज़ों को। देखो, इस मदरबोर्ड में तुम्हें मतलब इसका जो प्राइस होता है ना, अभी अमेजोन में इसका प्राइस ज़्यादा चल रहा है, लेकिन इसका प्राइस लगभग 6,500 के अंदर रहता है। एंड ये एक मेन स्ट्रीम मदरबोर्ड है जो कि बेस्ड है B450 चिपसेट के ऊपर। तो यहाँ पे मैंने बहुत ज़्यादा अच्छा वाला मदरबोर्ड चूज़ नहीं किया, इसलिए क्योंकि मैंने जैसे ही बोला B550 पे आने वाला है। तो अगर तुम बहुत ज़्यादा खर्चा कर लोगे तो फ्यूचर में अगर तुम अपग्रेड करते हो तो तुम्हें थोड़ा हिचकिचाहट महसूस होगा अपने अंदर कि इतना पैसा तो मैं खर्च कर चुका हूँ। इस मदरबोर्ड पे आपको 16x 3.0 का सपोर्ट वाला एक 16x स्लॉट दे रखा है, 16 लेन वाले, जहाँ पे आप अपने प्यारे प्यारे GPU को ला के बिठा सकते हो। एंड नीचे की तरफ दो है जो कि 1x करके है, 1 लेन वाले पीस है, जो कि मेरे हिसाब से कोई काम पे नहीं आने वाला है। पता है क्यों? क्योंकि तुम जीपीयू को इंस्टॉल करते हो ना, आज के डेट में कोई जीपीयू का थिकनेस इतना होता है कि वो एक पीसीआई लेन को तो कवर, मतलब एक पीसीआई स्लॉट को ऐसे ही मतलब कंज्यूम कर लेता है, तो दूसरा तुम्हारे पास बचता है। एंड एज की मतलब 1 लेन वाला है, तो 1 लेन वाला कोई कार्ड तो मुझे नहीं पता, अगर वाईफाई कार्ड हो सकता है तुम लगा सकते हो इसके अंदर। एंड M.2 स्लॉट इसमें है, जो कि इसका की कौन सा है, तो की भी मैं स्क्रीन पे यहाँ पे दे दूंगा कि कौन से की के ऊपर बेस्ट है ये। एंड या उसके रिगार्डिंग तुम NVMe चूज़ करना। NVMe जो मैंने चूज़ किया वो परफेक्टली फिट हो जाएगा इसके अंदर। वैसे HD ऑडियो आपको मिलता है, जो कि MSI हमेशा अपने साइट पे ऐड देता है। इसमें आपको अच्छे क्वालिटी के कैपेसिटर मिलता है, जो जिसके चलते आपका ऑन बोर्ड ऑडियो जो होगा वो एकदम परफेक्ट होगा, कोई एक्स्ट्रा साउंड कट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप थोड़ा बहुत एडिटिंग का शौक भी रखते हो तो उस सिचुएशन में भी आपको कोई भी साउंड कर लेने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं लास्ट में, यहाँ पे सेटअप पोर्ट आपको 4 मिलता है, 2 मिलते हैं हॉरिजॉन्टल, 2 मिलते हैं वर्टिकल। एंड साथ ही साथ पीछे की तरफ बात करें तो आपको 4 कम से कम यहाँ पे 3.0 के USB टाइप A पोर्ट मिल जाता है। एंड बहुत सारे USB 2.0 पोर्ट तो यहाँ पे अवेलेबल है। PS2 पोर्ट मुझे नहीं पता क्यों दे रखे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे VRM की बात कर लेते हैं इस वाले मदरबोर्ड पे। तो VRM मुझे उतना कुछ खास नहीं लगा। मैं एकदम सही तरीके से इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ, एकदम खुल्लम खुल्ला बोल रहा हूँ, ठीक है। जो CPU तुम इसमें लगाओगे, भले ही वो ओवरक्लॉकेबल हो, लेकिन तुम उसको 4.2 तक ओवरक्लॉक ना करो तो बेहतर है। क्योंकि देखो, तुम्हारा जो VRM है वो उतना अच्छा नहीं है, हालांकि इसमें हीटसिंक दे रखे हैं। तुम थोड़ा करके ओवरक्लॉक करो, लाइक पहले 4 गीगाहर्ट्ज़ पे ओवरक्लॉक करो, अगर वो स्टेबल है तो ही धीरे धीरे करके उठो। लेकिन ऐस की इसका VRM तो मुझे जितना लगता है ये 4 फेज वाला VRM है, 4 पावर स्टेजेस है। क्योंकि नॉर्मली जो थंब रूल होता है उसी में दिख रहा है, यहाँ पे चार यहाँ पे कॉइल दे रखा है, ऊपर की तरफ 2 है। तो आई थिंक तुम्हें ओवरक्लॉकिंग का उतना मज़ा इसमें नहीं मिलेगा। लेकिन जो नॉर्मली ऑटोमेटिक बूस्ट होता है, लाइक तुम्हारा प्रिसीजन बूस्ट 2 है, उसका सपोर्ट तो इसमें मिलेगा ही मिलेगा। एंड रैम ओवरक्लॉकिंग तो तुम्हें मिलेगा, जो कि मैं पहले बोल चुका हूँ, 3400 मेगा आज तक तुम इसमें रैम को ओवरक्लॉक कर सकते हो AXMP के द्वारा। तो अब आते हैं हमारे मेन मुद्दे पे, जो कि है ग्राफिक्स कार्ड कौन सा चूज़ किया है मैंने, जो कि इस बिल्ड का सबसे अहम हिस्सा है। अब देखो, ग्राफिक्स कार्ड में तुम जाओगे, यहाँ पे एक छोटा सा सजेशन है मेरा, एज की इस बिल्ड का ओवरऑल प्राइस रहने वाला है 55,000। तो आप लोग चाहो तो RX 580 यूज्ड कार्ड के साथ जा सकते हो, जो कि आपको OLX के आज के डेट में 10,000 के आसपास मिल जाएगा, पूरा का पूरा 8 GB वेरिएंट। तो 8 GB चाहते हो कोई ग्राफिक्स कार्ड, तो आई थिंक तुमको यूज्ड RX 580 के साथ जाना चाहिए। लेकिन इस पर्टिकुलर बिल्ड में मैंने जो ग्राफिक्स कार्ड रखा है वो है 1650 सुपर नहीं है, वो है 1660 सुपर। देखो, 1660 सुपर जो कार्ड है ना, ये कार्ड आपको RX 580 जो है आपका है AMD की तरफ से 8 GB वेरिएंट, उसको थोड़ा नहीं बोलूँगा, अच्छी तरीके से आउट परफॉर्म करता है। अब बात कर लेते हैं, कभी ना कभी आपको ऐसा लगा होगा कि अगर मेरा CPU जो है वो उसको दूसरा काम भी करना होता है, तो बहुत सारे लोग इसमें सोच में पड़ जाते हैं कि मुझे अपना CPU को फ्री रखना पड़ेगा। तो उस सिचुएशन में बहुत सारे बंदे GPU एनकोडिंग को प्रेफर करते हैं रादर देन CPU एनकोडिंग। तो यहाँ पे आप लोग चाहते हो तो जो CPU मैंने चूज़ किया, भले ही वो कैपेबल है, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो कि CPU को थोड़ा लोड फ्री रखना चाहते हैं। तो उन सिचुएशन में वो लोग अगर चाहते हैं कि मैं ग्राफिक्स कार्ड से एनकोडिंग करूंगा, एंड ये वाला जो कार्ड मैंने चूज़ किया है, इसके साथ आपको मिलता है ट्यूरिंग आर्किटेक्चर का फीचर, तो जिसमें आप सिर्फ 8T कोर आपको नहीं मिलेगा एंड टेंसर कोर नहीं मिलेगा, क्योंकि ये जो है ये तो भाई मतलब GTX कार्ड है, ये RTX नहीं है, लेकिन ट्यूरिंग आर्किटेक्चर पे बेस्ट है। तो आप अगर NVENC का सपोर्ट लेना चाहते हो अच्छी तरीके से, NVENC मतलब GPU से एनकोड करना चाहते हो, GPU के मदद से आप लोग स्ट्रीम करना चाहते हो, अपने गेम को ब्रॉडकास्ट करना चाहते हो, वो आप यहाँ पे कर सकते हो। तो जिसमें आप अपने CPU को लोड फ्री रख सकते हो, और उस सिचुएशन में आप दूसरा कुछ CPU के ऊपर दे सकते हो। क्योंकि बहुत सारे सिचुएशन में ऐसा होता है कि गेम खेलना, स्ट्रीम करने के बाहर भी कुछ काम होता है, जो कि उसी टाइम पे हम लोग को करना पड़ता है। तो सिचुएशन में अगर आप चाहो तो GPU एनकोडिंग भी कर सकते हो। ये भी एक रीज़न था 1660 सुपर को चूज़ करने का। एंड दूसरा रीज़न था कि
20,000 में इससे अच्छा डील तो मुझे नहीं मिला अमेजोन पे। इवन आप ऑफलाइन मार्केट में ढूंढोगे तो 20,000 में ये कार्ड सबसे अच्छा है। आपको 1080p लेवल पे मीडियम टू हाई सेटिंग्स मुझे बोलना चाहिए, क्योंकि नॉर्मल अगर आप कंपेटिटिव खेलते हो तो उसमें ज़रूर नहीं होता कि आप अल्ट्रा सेटिंग्स पे ही हमेशा खेलो। आप लोग चाहो तो इजीली उसको कस्टमाइज सेटिंग्स पे खेल सकते हो, जो कि आपको बेहतरीन क्वालिटी ऑफर करेगा। तो बजट कंपेटिटिव गेमर के लिए ये चीज़ मैटर करता है कि वो अपने हिसाब से सेटिंग्स को ठीक करता है, जिसमें उसका जो गेम प्ले है उसके ऊपर कोई इफेक्ट ना पड़े, उसका प्रैक्टिस ठीक रहे। तो सिचुएशन में 1660 सुपर एक ढांसू कार्ड है, लेकिन अगर आप RX 580 ले तो भले ही उसका परफॉर्मेंस बहुत ही क्लोज है 1660 सुपर के, लेकिन उसका आर्किटेक्चर बहुत पुराना है और साथ में वो थोड़ा पावर हंग्री कार्ड है, ठीक है। लेकिन एज टू प्राइस टू परफॉर्मेंस बात किया जाए तो RX 580 बेटर ऑप्शन हो सकता है आपके लिए यूज्ड मार्केट पे। नए वाले अगर खरीद रहे हो तो मैं आपको मना ही करूंगा, आप नए वाले मत खरीदो, क्योंकि वो अभी उससे कहीं अच्छे अच्छे कार्ड निकल चुके हैं। तो या तो आप 1660 सुपर के साथ जाओ या फिर आप यूज्ड RX 580 8GB के साथ जाओ। एंड ये जो 1660 सुपर है इसके साथ आपको मिलता है GDDR6 मेमोरी का सपोर्ट एंड 6GB वेरिएंट की बात कर रहा हूँ मैं। 20,000 में आपको ईजिली मिल जाएगा। तो मैंने बेंचमार्क भी इस वीडियो में ऐड किया थोड़ा बहुत, आप लोग स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हो। अब बात करते हैं जो चीज़ सबसे लास्ट में बचा है, वो है हमारा पावर सप्लाई, जो कि इन सभी कंपोनेंट्स को पावर देने वाला है। तो पावर सप्लाई में मैंने रखा है VP650 एंटेक की तरफ से। आप लोग इजीली इसको बाय कर सकते हो। अगर आप वेस्ट बंगाल में रहते हो तो यहाँ पे आपको सर्विस का थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन मैं आपको रेफर करूँगा अगर आप पावर सप्लाई खरीदते हो तो इस चीज़ को आप दुकान से ही खरीदे, मतलब ऑफलाइन शॉप से ही खरीदे तो अच्छा है, क्योंकि इसमें सर्विसिंग का प्रॉब्लम रहता है। अब बात कर लेते हैं हमारा कैबिनेट जो यहाँ पे मैंने चूज़ किया। तो कैबिनेट मैंने यहाँ पे रखा है 511 एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से, जिसमें आपको ज़बरदस्त एयर फ्लो मिलता है। 3 पंखे भी इसके साथ मिलते हैं तुमको बिल्कुल फ्री ARGB वाले। एंड इसका डिज़ाइन काफ़ी हद तक मेशिफाई से मैच करता है, जो मेशिफाई कैबिनेट आता है। तो मेशिफाई का लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो इसके साथ जाते हो तुमको सबसे बेहतर एयर फ्लो मिलेगा जितने भी कैबिनेट एंटी स्पोर्ट्स ने अभी तक लॉन्च किया। आइस के 100, 200, 300, 400 TG, तो उससे ये काफ़ी बेहतर है। एंड इस वाले कैबिनेट के साथ आप लोग इजीली वर्टिकल माउंट कर सकते हो अपने GPU को, एंड बड़े से बड़ा मदरबोर्ड भी इसमें लगा सकते हो। अगर आप चाहो तो E-ATX भी इसमें फिट कर सकते हो, मतलब एक्सटेंडेड ATX जिसको बोला जाता है, आप लोग चाहो तो कर सकते हो। एंड इस कैबिनेट पे एक और अच्छा फीचर है, इसका जो मतलब साइड पैनल है जो कि टेम्पर्ड ग्लास से बना हुआ है, ये एक स्लाइडिंग टेम्पर्ड ग्लास पैनल है। मतलब इसमें जो स्क्रूज है वो आपको 4 स्क्रू नहीं लगाना पड़ेगा, इसमें आपको सिर्फ 2 ही स्क्रू लगाना पड़ेगा पीछे की तरफ। इसको आप स्लाइड करके इजीली निकाल सकते हो। अब बहुत सारे बंदे यहाँ पे बोलेंगे कि मैंने यहाँ पे हार्ड ड्राइव क्यों ऐड नहीं किया। देखो, मुझे लगता है जैसा कि मैं पहले बोल चुका हूँ कि हार्ड ड्राइव तुम लगाओगे भी तो आई थिंक कि तुम अगर लगाते भी हो ना तो अभी लगाओगे तो तुम्हारा प्रेशर थोड़ा ज़्यादा होगा, क्योंकि 55,000 के अंदर रहते हुए तुम्हें अपने जो दूसरे कंपोनेंट है ना, मतलब CPU या फिर GPU, उसके ऊपर कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। लेकिन मैं वो बिल्कुल भी नहीं चाहता। मैं चाहता हूँ कि आपका गेम प्ले एकदम स्मूथ स्नैपी हो, हर एक जितने भी ऐप तुम रन करवाने वाले हो। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे हार्ड ड्राइव को थोड़ा मतलब समझते हो। तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। एंड अगर अच्छा लगा है तो इस भाई को हेल्प करना, इस चैनल को हेल्प करना ग्रो करने में। अगर आपको ऐसे ही पीसेबल वीडियो इन फ्यूचर देखना है या फिर पीस रिलेटेड कंटेंट से आपको है प्यार एंड थोड़ा बहुत गेमिंग भी आप पसंद करते हो, तो या चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय एंड यूजुअली एज आई से हेल्दी गेमिंग।